हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो इंजीनियर को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। आज हम जिस लैपटॉप के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है मैक प्रो 2018। तो चलिए जानते हैं क्या होंगे उसके फीचर्स, उसकी स्पेसिफिकेशन और क्या होगा उसका इंडिया में प्राइस। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। अगर हम इस लैपटॉप का परफॉर्मेंस देखें तो दोस्तों जो इसका परफॉर्मेंस होगा वो बहुत ही कमाल होगा, क्योंकि जो प्रोसेसर आपको यहाँ देखने को मिलेगा वो होगा इंटेल i9 8th जनरेशन विद 2.9 गीगाहर्ट्ज के साथ। अगर दोस्तों हम बात करते हैं इसके डिज़ाइन की, तो जो इसका डिज़ाइन है वो पिछले साल वाले मैक प्रो जैसा ही है, कूल, अट्रैक्टिव एंड स्लिम। अगर दोस्तों बात की जाए स्क्रीन साइज की, तो यह आपको दो वेरिएंट में अवेलेबल हो जाएगा। एक मिलेगा आपको 13 इंच में, दूसरा मिलेगा आपको 15 इंच में। तो आपके सूटेबल के हिसाब से जो आपको अच्छा लगेगा आप उसको परचेज कर सकते हैं। दोस्तों जो इसका मेन हाईलाइटिंग फीचर है वो है इसका कीबोर्ड। इसके कीबोर्ड में आपको टॉप में मिल जाएगी एक टच स्क्रीन जिसमें होंगे कुछ शॉर्टकट। अगर दोस्तों हम लैपटॉप के साइड में लगे हुए पोर्ट्स को देखें, तो जो पोर्ट्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे वो होंगे 4x थंडरबोल्ट 3। साथ में ही दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा 3.5 mm का जैक। उसके ही साइड में आपको देखने को मिल जाएगा USB Type-C। दोस्तों इसके अंदर कोई भी आपको SD कार्ड रीडर, USB देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको इसको यूज करना है तो आपको मार्केट से एक अलग से एक्सटर्नल डिवाइस परचेज करना पड़ेगा दोस्तों। अगर दोस्तों बात की जाए रैम की, तो वो भी आपको दो वेरिएंट में अवेलेबल हो जाएगा। एक होगा DDR4 16GB, दूसरा होगा DDR4 32GB। दोनों का प्राइस डिफरेंट है, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा दोस्तों। बात की जाए स्टोरेज की, तो जो स्टोरेज आपको यहाँ देखने को मिलेगी वो होगी 2TB SSD। दूसरा मिलेगा दोस्तों आपको 4TB SSD। अगर दोस्तों इसका वेट देखा जाए तो जो इसका वेट है वो है 1.83 kg, जो कि इसका प्रीवियस वर्जन से काफी हल्का है। अगर दोस्तों बात आती है ग्राफिक कार्ड की, तो जो ग्राफिक कार्ड आपको यहाँ देखने को मिलेगा वो होगा AMD Radeon Pro 560 का। साथ में ही आपको देखने को मिल जाएगा Intel Ultra HD 630 का। अगर दोस्तों बात करते हैं कैमरा की, तो जो कैमरा आपको यहाँ देखने को मिलेगा वो होगा HD वेबकैम, जिसका रिजोल्यूशन होगा 720p। अगर दोस्तों बात की जाए प्राइस की, तो जो 2TB SSD एंड 16GB DDR का जो प्राइस होगा वो होगा 2,30,000 रुपये दोस्तों। और साथ में जो 4TB SSD और 32GB DDR4 का जो प्राइस होगा वो होगा 2,60,000 रुपये दोस्तों। मेरे हिसाब से लैपटॉप काफी कमाल है, क्योंकि इसमें मिल रहा है आपको i9 8th जनरेशन के साथ में ही आपको इसके कीबोर्ड में मिल जाएगा एक छोटा सा टच स्क्रीन बार, जो कि इसका एक कमाल फीचर है दोस्तों। आज के लिए इतना ही। प्लीज डू सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग इट।